हेलो बच्चों, आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। ओके, फोनिक साउंड में ए की फोनिक साउंड क्या है? ए यानी कि बड़ी ए की मात्रा। ओके, बड़ी ए की मात्रा यानी कि बिग साउंड। ओके, जैसे ए टी, एट। ओके, जिसमें हमारा माउथ जो है वो ओपन हो जाता है। कैट, जैसे यहाँ पे हमारे कुछ वर्ड्स हैं, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है CAT, यानी सी का फोनिक साउंड हमारा हो गया क। ए की बड़ी ए की मात्रा ए यानी बिग साउंड, और टी का ट। तो हमारा क्या बन गया? कैट। ओके, ऐसे ही BAT, बैट, यानी कि बिग साउंड आएगी। जहाँ हमारा ए होगा वहाँ हमारी बिग साउंड आएगी। ओके, HAT, हैट। RAT, रैट।